एंड इंडिया। तो भाई आज हमारा एक्शन फिगर अनबॉक्सिंग का थर्ड पार्ट है। तो आज हम अनबॉक्स करने वाले हैं भाई। यहाँ पे मैंने गोकू रखा होता ताकि थोड़ा अच्छा फ्रेम आए, तो गोकू को इधर रख देते हैं। तो आज हम अनबॉक्स करने वाले हैं भाई कुरामा का एक्शन फिगर, जो कि आता है बेंडाई नामको प्रेस्टो बेंडाई की तरफ से, जो कि बिल्कुल ऑफिशियल ब्रांड है। और इसके दो आते हैं, यहाँ पे दिखा, देखो ए और बी। तो मेरे पास ए है क्योंकि ए ज़्यादा एक्यूरेट है। बी भी है पर मतलब बी भी अच्छा है, पर हाँ मेरे को ए ही मिला तो मैंने ए लिया है। यहाँ पे लिखा भी हुआ है। तो चलो अभी से अनबॉक्स करते हैं। अभी मेरा कटर कहाँ गया गाइस? हाँ ये रहा। चलो अपनी कुनाइस से इसके टेप फाड़ देते हैं जल्दी से, मतलब हटा देते हैं। एक्चुअली सारे टेप हटे हुए थे यार, ये कैसे? चलो कोई नहीं, खुल गया वो भाई साहब। आराम से निकालता हूँ। ओ तो काफ़ी सारे पीसेस में थे, नहीं बस 2 पैकेट थे और अब डिब्बा खाली हो चुका है। हो चलो, तो सबसे पहले भाई इसको खोलते हैं। एक्चुअली कि ये हमारे बेस है कुरामा को खोल लिया है। काफ़ी बढ़िया लग रहा है यार, ये तो एक्शन फिगर से काफ़ी अलग है, मतलब थोड़ा ग्लॉसी टाइप का है। ओके, तो ऐसे खड़ा भी हो जा रहा है यहाँ पे। इसके ऊपर डिटेलिंग चेक करो भाई लोग आप, तगड़ी डिटेलिंग है यार इसकी। तो कुछ था यार, ये क्या है? और यहाँ पे इसके टेल लगेंगे। काफ़ी क्लीन फिनिश है भाई इसकी, तो काफ़ी ज़्यादा क्लीन है भाई। अब हम ये चीज़ें खोल लेते हैं, इसके जो टेल्स हैं। तो काफ़ी ज़्यादा प्रोटेक्शन के साथ पैक कराया कि फर्स्ट वाली मतलब 9 टेल्स है, तो वही डिवाइड करके दिया हुआ है 3-3। खुल जाए आराम से। एक और है, बस उसको भी निकाल लेता हूँ मैं जल्दी से। तो ये हमारा खुल चुका है सारा। तो इसको भी हमें ऐसे हाथ से निकल जाना चाहिए वैसे। आई थिंक निकल भी जाएगा क्या? हाँ भाई निकल गया। तो ये देखते हैं कैसे जाएगा। इसके आई थिंक बीच में जाएगा। हाँ भाई बीच में ही गया यार। ओके, तो अब पहला लग चुका है। आई थिंक ऐसे ही लगना था। अरे आराम से। अच्छा अब पीछे बाहर आ गया ना, तो गिरने से हो रहा है। चलो सही है, अब दूसरे करते हैं। अब दूसरा टेल भी खोल लेते हैं। ओके, इसमें मैं कटर नहीं यूज़ करना चाह रहा हूँ भाई, कहीं इधर उधर लग गया तो। और ये इस साइड का है भाई। आई थिंक सो ये अभी अच्छे से फिट हो गया है। हाँ तो ये भी फिट हो गया है, बस एक और फिट करना है, फिर हमारा ये फिगर कंप्लीट हो जाएगा। तो ये आपको बताना है वीडियोस, ये सीरीज़ आपको पसंद आ रही है क्या? और अगर आ रही है तो मैं और भी लाऊंगा। चलो इसको भी लगा लेते हैं, क्योंकि मेरे को तो ये फिगर्स काफ़ी पसंद आ रहे हैं भाई, ऑथेंटिक। चल भाई जा अंदर अब। और मेरे को लगता है ये जुड़ गया यार अब। भाई काफ़ी तगड़ा लग रहा है यार। एक बार और थोड़ा सा टाइट कर लेता है। चलो ये तो हो गया। एक सेकंड भाई, स्टैंड लाता है अब इसका। तो इसका स्टैंड आ चुका है और हमारा कटर इधर है, तो कटर से इसको भी फाड़ेंगे। ओके, तो इसका स्टैंड लगेगा कैसे भाई? लेट मी सी भाई। बॉक्स में तो कहीं दिखाया नहीं है ये कैसे लगेगा। और भाई इससे पहले आप लोग ये सुनो, ASMR भी मिल गया। चलो आई डोंट, बॉक्स में तो बताया नहीं है। आई थिंक ये ऐसे ही लगेगा कुछ, हाँ इस तरीके से। ओके, तो ये कुछ इस तरीके से ही लगना था। और भाई बहुत प्यारा लग रहा है, देख सकते हो आप। एक बार मैं इसे डिस्प्ले पे लगा देता हूँ, फिर आपको दिखाता हूँ। देख सकते हो डिस्प्ले में कितना तगड़ा लग रहा है। यहाँ पे हमारा गियर 5 लूफी
कज़ामा, कुरामा और अपना काकाशी। तो काफ़ी बढ़िया लग रहा है। तो भाई ये अनबॉक्सिंग तो हमारे नाइनटेल फॉक्स की। तो अगर आपको पसंद है लाइक कर देना, शेयर कर देना, सब्सक्राइब करना। मिलता है फिर फेवरेट में, तब तक ले बाय बाय।